आपके पास Vivo Y21 है या फिर Y21 सीरीज का कोई सा भी फ़ोन है तो उसके अंदर कैमरा साउंड हो या फिर आप जब भी कैमरा से कोई भी फ़ोटो लेते हो तो कुछ इस तरह से आपके फ़ोन में टाइमर चलने लगता है। तो इस टाइमर को भी आप कैसे बंद कर सकते हो। तो सिंपली आपको करना क्या होता है, सेटिंग पे जाएंगे, यहाँ पे आपको दिख जाता है शटर साउंड, इसको आपको बंद कर देना होता है तो ऑटोमेटिकली आपका साउंड बंद हो जाता है जो भी आपके फ़ोटो क्लिक करते हो। बाकी यहाँ पे रही टाइमर की बात, तो यहाँ पे आपको दिख जाता है टाइमर, तो यहाँ से आपको जाके ऑफ पे कर देना होता है। बट एक किस कंडीशन में लगाते हैं, अगर मान के चलो आप कहीं दूर से फ़ोटो क्लिक कर रहे हो और पोजीशन आपकी फिक्स नहीं हो पाती, तो उस कंडीशन में जाके आपको 10 सेकंड कर लेना होता है। करने के बाद आपको कैमरा ऐसे सेट कर लेना है जस्ट लाइक कि अगर आप पोजीशन लेना चाहते हो डायरेक्टली इस पर टैप करेंगे, तब तक आपका जैसे 10 सेकंड कंप्लीट हो रहा है तब तक आपको अपना पोजीशन ले लेना होता है। पोजीशन लेने के बाद आप जैसे ही मान के रखो, यहाँ पे अभी मैंने किया, तुरंत आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाएगी। अब आपका जो भी पोजीशन होगा ऑटोमेटिकली आपकी उस पोजीशन पे फ़ोटो क्लिक हो जाती है। तो कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।